आज का एपिसोड हमने आपको सावधान करने के लिए बनाया है। उस कॉफ सिरप से जो मध्य प्रदेश और राजस्थान सहित कई राज्यों में मौत का तांडव कर रहा है। अब तक 16 मासूम बच्चे कुछ फार्मा कंपनियों की लालच के शिकार होकर मौत के मुंह में समा चुके हैं। मुनाफाखोर फार्मा कंपनियां और निष्ठुर बाजार के शिकार बच्चों के परिजन लाचार हैं, क्योंकि सरकार लापरवाह और अयोग्य है। दुर्घटना के बाद छोटी मोटी कार्रवाई हो रही है, शायद दिखावे के लिए। कोई ये नहीं पूछ रहा है कि आखिर हर राज्य में ड्रग कंट्रोलर होते हुए ये जहरीली दवाइयां कैसे बाजार में आ गई, किन की मिलीभगत से आई, किन किन की जेबें गर्म हुई। एमपी और राजस्थान में 16 मासूम बच्चों की मौत के बाद अब उत्तर प्रदेश सरकार ने भी कोल्ड ड्रिप कफ सिरप की बिक्री पर रोक लगा दी है। मध्य प्रदेश में ये दवा लिखने वाले एक डॉक्टर को सस्पेंड कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। राजस्थान में ड्रग कंट्रोलर को सस्पेंड कर दिया गया है। कुछ ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट से जुड़े कुछ अधिकारियों के और स्वास्थ्य विभाग से जुड़े कुछ अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। मतलब एक जगह से दूसरी जगह, अब वो दूसरी जगह लापरवाही कर सकते हैं। मामला ठंडा होने के बाद हो सकता है उनकी बहाली हो जाए, क्योंकि सस्पेंशन कोई स्थायी सजा नहीं है। असली सवाल यह है कि उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी, जिनका काम दवाई की गुणवत्ता जांचने का है। क्यों ऐसे हादसे सरकारी अस्पतालों में ही होते हैं? क्या सरकार में बैठे नीति निर्धारक जानबूझकर ऐसे मामलों में आंख मूंद लेते हैं? ऐसे कई सवाल हैं जिन पर बात करने से अफसर और नेता कतराते हैं। आज हम बात करते हैं अपोलो स्पेक्ट्रा अस्पताल कानपुर के फेफड़ा रोग विशेषज्ञ यानी पल्मोनोलॉजिस्ट डॉक्टर संदीप कटियार से, कि आखिर किस तरह की दवा से मासूम की जान जा रही है और क्यों। डॉक्टर साहब, मेरा पहला सवाल जी। यही है कि एक तो कोल्ड ड्रिप का नाम आ रहा है, लेकिन 19 दवाओं के सैंपल इकट्ठे किए गए। किस तरह की दवाओं से यह समस्या हो रही है और क्यों हो रही है? मालवीय जी, पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा, कफ सिरप से जितना आराम हम लोग सोचते हैं मरीज को मिलता है, उतना ज़्यादा आराम मिलता नहीं है। तो इसका जो प्रेवलेंट यूज है हमारी कंट्री में, वो यूज अन अनरिक्वायर्ड यूज है, जो कि बहुत ज्यादा कम किया जा सकता है। और दूसरी बात, हम लोग के यहाँ कोई भी इसका कंट्रोल नहीं है कि किस हिसाब से दवाई दी जा रही है, किस हिसाब से दवाई बनाई जा रही है। जिसका जो मन में आता है उस प्रकार से कर रहा है। इसको जो बेस होता है कफ सिरप का, वो होता है पॉलीप्रोपाइलीन ग्लाइकॉल, जो कि एक केमिकल होता है, जो कि फ्रीजिंग केमिकल्स में यूज होता है, फ्रीजिंग में, फ्रिजेस में यूज होता है। तो एक इंडस्ट्रियल आता है और एक मेडिसिनल आता है। तो इन आमतौर पे जब गैमीबिया में भी डेथ हुई थी, आपने सुना था 2023 के पहले, हम्म, हम्म, तो उस डेथ में भी ये रेफ्रिजरेंट जो था, वो इंडस्ट्रियल यूज वाला इस्तेमाल किया गया था। और मेरे ख्याल से ये भी जो हुई है, इस पे बाद में आगे आएगा, भी सब डेटा आएगा, तो इसमें भी यही दिक्कत आई होगी कि इन्होंने मेडिसिनल के बजाय सस्ता, इंडस्ट्रियल, क्योंकि सस्ता पड़ता है, इंडस्ट्रियल केमिकल यूज किया है इन्होंने इसमें। उसकी वजह से ये दिक्कत आई है। इंडियन गवर्नमेंट ने 2023 में ये रूल बनाया था कि जो भी सिरप एक्सपोर्ट होएगी, वो गवर्नमेंट से चेक होके जाएगी, पर ये रूल इंडियंस पे लागू नहीं था। तो इंडिया में जो सप्लाई हो रही थी, वो नॉर्मली सप्लाई होती रही हैं अभी भी। डॉक्टर साहब, आप चूंकि फेफड़ा रोग विशेषज्ञ हैं तो आप के पास खांसी के मरीज ज्यादा आते होंगे। आप जब दवा प्रिस्क्राइब करते हैं, खास करके कफ सिरप, तो क्या ध्यान में रखते हैं? आप ये सब दवा प्रिस्क्राइब करते हैं? एक तो सिरप्स में बहुत ज्यादा कॉम्बिनेशन आने लग गए हैं, जैसे तीन तीन चार चार पांच पांच दवाइयां उसमें होती हैं। और कितनी उनकी डोज जा रही है, ये सिरप में बहुत अच्छे से कंट्रोल नहीं हो पाता, क्योंकि मल्टीपल दवाइयां उसके अंदर होती हैं। तो इस प्रकार की सिरप, जैसे इस वाली कोडी, जो कोडी एफ में थी, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन भी थी, एस्टामिनोफिन भी है, पैरासीटामोल भी है, और उसको कैरियर्स भी होते हैं। तो इस तरीके की सिरप्स बिल्कुल यूज नहीं होनी चाहिए, जिसमें कि दो दो प्रकार, तीन तीन चार चार प्रकार की दवाइयां जा रही हैं। तो हमेशा अगर सिरप देनी जरूरी है, तो स्पेसिफिक सिरप देनी चाहिए बच्चों में, जिसमें कि सिंगल ड्रग जा रहा हो और उसकी डोज को आप एडजस्ट कर पाओ। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन वैसे भी छोटे बच्चों में बहुत ज्यादा अलाउड नहीं है। 6 साल के नीचे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन सिरप बच्चों को नहीं दी जाती है, क्योंकि वो सेंट्रली एक्टिंग भी होती है। तो इस प्रकार से सिरप्स हम लोग कम से कम यूज करते हैं, और बच्चों में खास करके सिरप अवॉइड करते हैं। उनमें नेबुलाइजर ज्यादा हेल्पफुल होते हैं खांसी आने में, और पफ ज्यादा यूजफुल होते हैं, ना कि सिरप्स। सिर्फ सिर्फ एक सूदनिंग इफेक्ट देती हैं गले को, जिससे आपको लगता है कि कुछ आराम मिल रहा है, लेकिन उस प्रकार से आराम नहीं मिलता है।
सर डॉक्टर साहब, सिरप के साथ एक प्रॉब्लम और है कि लोग ओवर द काउंटर, लोग दुकान में जाते हैं और सिरप अपने मन से खरीद लेते हैं बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के। तो क्या उससे भी समस्या बढ़ती है? इंडिया में ओवर द काउंटर सेल बहुत ज्यादा है, क्योंकि आदमी डॉक्टर आने पहले चाहता है कब सिरप ट्राई कर ले। ये चीज में दवाइयाँ, एंटीबायोटिक्स का प्रेवलेंट यूज, जो एंटीबायोटिक की इतनी रेजिस्टेंस बढ़ रही है, ये इसी वजह से बढ़ रही है, क्योंकि एंटीबायोटिक्स इतनी ज्यादा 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 दी जाती है, ओवर द काउंटर आदमी खरीद लेता है। जिथ्रोमाइसिन तो वो जैसे ही गले में दर्द हुआ जाके वो वहां पे कहेगा और उसको मिल जाएगी। इन सब का शेड्यूल यूज होना बहुत जरूरी है, जबकि प्रिस्क्रिप्शन के बिना ये सब इशू होनी ही नहीं चाहिए। फिर भी उसका बेधड़क इस्तेमाल चलता है। तो कफ सिरप कोई भी कफ सिरप या कोई भी दवा फॉर दैट मैटर बिना प्रिस्क्रिप्शन के इशू होनी ही नहीं चाहिए, और इस पे सख्त नियम आने चाहिए। अभी एक डॉक्टर को गिरफ्तार किया गया है मध्य प्रदेश में, जिन्होंने कोल्ड ड्रिप प्रेस्क्राइब किया था, जिसका कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने विरोध भी किया है। और उस डॉक्टर को जमानत नहीं मिली, उन्हें जेल भेज दिया गया है। अब ये बताइए डॉक्टर साहब, क्या सरकार की तरफ से या किसी भी एनफोर्समेंट एजेंसी की तरफ से क्या डॉक्टर्स को कोई गाइडलाइंस आए हैं कि ये दवाई नहीं लिखनी है? आपके पास कोई गाइडलाइंस आई है कि ये दवाई नहीं लिखनी है इस कंट्रोवर्सी के बाद? गवर्नमेंट से तो रेगुलेट नहीं आता है, लेकिन आपके मतलब जो हम लोग पढ़ाई करते हैं उसमें तो वो चीज़ रहती है कि आपको कौन सी दवा यूज़ करनी है, कौन सी नहीं करनी है। तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन सिरप छोटे बच्चों में वैसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। 6 साल छोटों में, 4 से 6 में सुपरवाइज्ड यूज में दिया जा सकता है। तो ये सब चीज़ें देखने वाली होती हैं कि मतलब कौन सी दवा किस किस एज ग्रुप में और किस डोज में दी जा रही है, क्योंकि ये सब फिक्स डोज कॉम्बिनेशंस नहीं है। मतलब अलग अलग डोज में अलग अलग प्रकार से दिए जा सकते हैं। तो इनका यूज बहुत सोच समझ के करना चाहिए। डॉक्टर साहब, ये थोड़ा अजीब नहीं लगता है कि आपको मेडिकल कॉलेज में पढ़ाया जाता है कि ये दवाइयां नहीं लिखनी चाहिए बच्चों को, और ये दवाइयां हानिकारक है, लेकिन सरकार वही दवाइयां खरीदती है बच्चों के लिए और वही दवाइयां बाजार में बिकती हैं। ये थोड़ा सा आयरोनिकल नहीं लगता है? गवर्नमेंट गवर्नमेंट रेगुलेशंस बहुत ज़रूरी हैं इन दवाइयों पे, क्योंकि सब स्टैंडर्ड दवाइयाँ इंडियन मार्केट में बहुत समय से चली आ रही हैं, जो कि किसी भी डोज में किसी भी प्रकार से छोटी छोटी कंपनियां बना रही हैं। तो इसकी प्रॉपर रेगुलेशन बहुत ज़रूरी है कि अच्छी कंपनियों की दवा ही खरीदें, जिसमें ये आप श्योर हैं कि उसमें मिलावट नहीं होगी। क्योंकि यूएस यूएस एफडीए ऑडिट करता है बड़ी कंपनीज को, इतनी छोटी कंपनीज को कई बार ऑडिट नहीं करता है। तो एफडीए ऑडिटेड प्लांट्स ही यूज होने चाहिए दवाई दवाई मैन्युफैक्चरिंग के लिए, और इनका रेगुलर अपडेट होना चाहिए। और ये छोटी छोटी कंपनियां जो कोई भी दवाई बनाती रहती हैं बिना किसी रेगुलेशन के, इन पे कड़ी रोकथाम होनी चाहिए। अभी दो तीन दवा कंपनियों का नाम आ रहा है, उनमें से एक कंपनी तो राजस्थान की है, केसंस, एक तमिलनाडु की है, एक हिमाचल की है। हर जगह छापे पड़ रहे हैं, मासूमों की मौत के बाद छापे पड़ रहे हैं। अ, आपको क्या लगता है डॉक्टर साहब, इसका सही इलाज क्या है? क्या हमारे यहाँ प्रोक्योरमेंट सिस्टम में प्रॉब्लम है, भ्रष्टाचार है? क्या प्रोक्योरमेंट डॉक्टर के हाथ में होनी चाहिए, ना कि एक आईएएस और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के हाथ में? क्या पूरे सिस्टम में क्या गड़बड़ी लगती है, क्या सुधार की जरूरत है? देखिए, सुधार की जरूरत तो बिल्कुल जड़ के लेवल से है, कि जहाँ पे जब दवाई बनती है, उन ये सब कंपनीज जो बहुत छोटी सब स्टैंडर्ड कंपनीज हैं, जो कि कोई भी दवा किसी भी डोज में किसी भी प्रकार से बना रही हैं, कई दवाइयां बैंड हैं फिर भी मार्केट में अवेलेबल रहती हैं। तो इस पे गवर्नमेंट को कड़ी रोकथाम करनी चाहिए कि जो दवाइयां बैंड हैं या फिर जो दवाइयां सब स्टैंडर्ड कंपनीज की हैं, हर कंपनी को परमिशन नहीं होनी चाहिए हर ड्रग बनाने की। और इस पे कड़ा रोकथाम होना चाहिए कि हर जगह कंपनी खुलती जा रही हैं, बे बे इंतहा कंपनीज खुल गई हैं और हर कोई दवाई बनाए पड़ा है। तो दवाई बनाने की कंपनियां रेगुलेटेड होनी चाहिए, उनका रेगुलरली ऑडिट होना चाहिए, हर बैच चेक होना चाहिए। बिना बैच चेक हुए इसको मार्केट में जाना अलाउड ही नहीं होना चाहिए दवाई को। मैंने ये सवाल इसलिए पूछा डॉक्टर साहब, क्योंकि अ, आमतौर पे इस तरह की दुर्घटनाएं जो है वो सरकारी अस्पतालों में होती है, प्राइवेट अस्पतालों में नहीं होती है। क्योंकि प्राइवेट अस्पताल में दवा खरीदने का सिस्टम जो है वो बहुत पक्का पुख्ता है, और वहां भ्रष्टाचार नहीं है। तो इसका मतलब है कि इन सब के पीछे दवा खरीद में धांधली और भ्रष्टाचार ही एकमात्र वजह है, कि लोग वो सब ध्यान नहीं देते हैं जिसकी ओर आप इशारा कर रहे हैं। देखिए, ये सब दिक्कतें तो
हम लोग सिस्टम को बहुत समय से प्ले कर ही रही हैं, और हम लोग इस देश के आगे बढ़ने में बहुत बड़ा ये एक रोकथाम है, जो कि इस तरफ ध्यान नहीं दिया जाता है। तो इन चीज़ों को प्रॉपरली कंट्रोल होना चाहिए, बहुत अच्छे से चेक होना चाहिए, अच्छी कंपनियां ही सिर्फ दवाई सप्लाई सप्लाई कर पाए, और इस पे प्रॉपर रेगुलेशन होनी चाहिए। डॉक्टर कटियार, आप एक बड़े शहर के बड़े अस्पताल में काम करते हैं, आपको पता है, आप सब चीजों से वाकिफ हैं। आप कल्पना कीजिए जो रूरल एरिया में डॉक्टर हैं, जो बहुत ज्यादा जुड़े नहीं हैं महानगर के डेवलपमेंट से, उनके लिए क्या, उनके ज्यादा उनको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स होते हैं कि वो दवाई लिखते समय बाजार में जो उपलब्ध है वो लिख देते हैं दवाई। अब वो उन्होंने एमबीबीएस करते समय जो पढ़ाई की है उसको ध्यान में रखें, या अभी जो बाजार में उपलब्ध है उसके हिसाब से वो लिखें? देखिए, अपनी जो आपने जो सीखा है, पढ़ा है, उस पर आपको हमेशा ध्यान देना ही चाहिए, और हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि अच्छी कंपनी की दवा ही लिखें। क्योंकि छोटी कंपनियों की दवा कई बार वो प्रॉफिट के लिए, प्रॉफिट मार्जिन बढ़ाने के लिए, उसमें जैसे इसमें भी इसी प्रकार से हुआ है कि सही सही दवाई, सही बेस का इस्तेमाल नहीं हुआ है। तो सही सही चीज़ का इस्तेमाल नहीं होने से इन सब में अडल्ट्रेशन आता है, और प्रॉपर चीज़ नहीं आ पाती है। हम लोग जैसे पढ़ते हैं, कई बार तेल अडल्ट्रेटेड होता है, तेल में मिलावट, तेल में मिलावट पाई जाती है, दाल में मिलावट, हर चीज़ में मिलावट। तो जो मिलावटी सिस्टम है वो खाने पीने की जगह ना रह करके दवाइयों में भी आ चुका है। तो जो अच्छी बड़ी कंपनियां हैं वो अपने प्रॉफिट मार्जिन को ना देखते हुए प्रॉपर प्रॉपर चैनल के थ्रू चीज़ बनाती हैं, और जो कि एक सही और प्रॉपर प्रॉपर तरीके से होती है। उसका रेगुलर चेक्स होते हैं, अप्रूव्ड होती हैं। पर इधर उधर की कंपनियां जो कहीं भी खुल गई हैं, कुछ भी बना रही हैं किसी भी डोज पे, आप उनका प्लांट देखने जाएंगे तो आप बेहोश हो जाएंगे। इस हम्म। तरीके से आपको प्लांट्स मिलेंगे, फंगस लगी हुई, पानी बहता हुआ। तो ये सब चीजें चेक होना, प्रॉपर चेक होना बहुत जरूरी है। ऑडिटिंग प्लांट्स की बहुत जरूरी है। एनुअल ऑडिट्स होने चाहिए प्रॉपर, और बहुत स्ट्रिक्ट ऑडिट्स होने चाहिए, जिसमें कि कोई भी गलतियां अगर पाई जाएं तो कंपनी सील होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, आपकी इस बात से एक बात साफ है, और लगता है कि इसमें उन डॉक्टरों को क्लीन चिट नहीं दी जा सकती है जो लेसर नोन या अननोन कंपनी की दवाइयां लिखते हैं। अब किसी लालच में लिखते हैं, क्यों लिखते हैं वही जाने। लेकिन इस मामले में तो अगर उनकी गिरफ्तारी होती है तो ये जायज है, और डॉक्टरों का भी उतना ही दोष है जितना सरकार का। सिर्फ सरकार पर दोष देकर हम नहीं निकल सकते। देखिए, दोनों साइड्स की दिक्कत है ये। एक तो अनअडल्टेटेड अडल्टेटेड दवा मार्केट में आना, और प्रॉपर जो दवाई बच्चों में रिकमेंडेड ना हो या किसी में रिकमेंडेड ना हो उसको प्रिस्क्राइब करना। तो प्रिस्क्राइबर भी रिस्पॉन्सिबल है, और जो मार्केट में ला रहा है वो भी उतना ही रिस्पॉन्सिबल है। तो दोनों दोनों पार्ट की दिक्कतें हैं ये। लेकिन अडल्ट्रेशन को मिक्स रोकने की बहुत कोशिश करनी चाहिए। अडल्ट्रेशन ही मेन हम लोग की दिक्कत है। जब ये अभी दवा मार्केट में अवेलेबल ही नहीं होएगी तो कोई उसको प्रिस्क्राइब कैसे कर सकेगा? क्योंकि ओवर द काउंटर भी कई बार आदमी खरीद लेता है, कि एक बार उसने ली थी, फिर उसको दिक्कत हुई, वो गया ओवर द काउंटर फिर खरीद के ले आया। तो इसमें आप किसका दोष मानेंगे, जो सिरप बेच रहा है या सिरप बना रहा है जो? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने कोल्ड ड्रिप पर तो रोक लगा दी, कोल्ड ड्रिप की बिक्री पर रोक लगा दी है। तो बाकी जो 19 पर शक किए जा रहे हैं, जो 19 दवाइयां हैं इस मामले में, और हो सकता है ज्यादा भी हो, वो तो बिक रही होंगी दवाइयां, तो उस पे कैसे बिल, रोक लगे? बिल्कुल बिक रही होंगी। इसमें हम लोग क्या, रैंडम रैंडम सैंपल्स चेक होने चाहिए कफ सिरप्स के, हर बैच। जैसे कि आपने जब एक्सपोर्ट के लिए आप सब कुछ कर सकते हैं, तो आप अपने कंजम्पशन की जो चीज़ें हैं उन पर क्यों नहीं कर सकते हैं? अगर आप एक्सपोर्ट की हर बैच को चेक करते हैं, तो आपको जो आपके इंडिया में कंज्यूम हो रहा है, या जो इंटरनल कंजम्पशन है हम लोग का, उसको भी हर बैच चेक होना चाहिए कि उसमें अडल्ट्रेशन तो नहीं है। क्योंकि सिरप्स में अडल्ट्रेशन होना बहुत ही कॉमन बात होती है। और थैंक यू, थैंक यू। इसी तरीके से टैबलेट्स, जो टैबलेट्स होती हैं, उसमें भी सही ड्रग की मात्रा मौजूद है कि नहीं मौजूद है, उसमें और भी चीज़ें तो नहीं मिला दी गई उसकी क्वांटिटी कम करने के लिए या प्राइस गिराने के लिए। जो बहुत अति सस्ती दवाई मार्केट में अवेलेबल होती है, क्या वो सही डोज में होती है? इन सब चीज़ों पे कोई रेगुलेशन नहीं है हम लोग के यहाँ। प्रॉपर सैम्पलिंग जो होनी चाहिए दवाइयों की, वो नहीं होती है प्रॉपरली। उसकी चेकिंग जो होनी चाहिए उस प्रकार से नहीं है। आम आदमी के लिए आप
क्या आप कहना चाहेंगे खास करके उनके लिए जो बहुत पढ़े लिखे नहीं है या जो बहुत जागरूक नहीं है, हल्की खांसी होने के बाद वो डॉक्टर के पास नहीं जा सकते हैं, पैसे की कमी है या डॉक्टर आसपास नहीं है, उनके लिए आप क्या सुझाव देंगे देखिए, कि वो डॉक्टर कोशिश केमिस्ट के पास जाके दवा ना खरीदे, दवाई क्या करें वो? देखिए, ओवर द काउंटर दवा नहीं खरीदनी चाहिए। और खास करके सिरप्स, अनरेगुलेटेड एंटीबायोटिक्स, इस प्रकार का यूज बिल्कुल हम लोग को कम से कम कर देना चाहिए। यूज ही नहीं करना चाहिए। आपके जो घरेलू नुस्खे हैं, गरारा करना, मेरे जो रिलेटिव्स इतना परेशान रहते हैं खांसी के लिए, मुझे फोन करते हैं और मैं उनको कहता हूँ नमक पानी गरारे करें। वो कहते हैं दवाई दवाई आप दे दें। मैं कहता हूँ दवाई की जरूरत ही नहीं है छोटी छोटी खांसी जुकाम के लिए। आप अगर सिर्फ देसी नुस्खे इस्तेमाल करें, जो काढ़ा लेना, गरारे करना, स्टीम लेना, इनसे आपको 2 3 4 दिन में राहत अपने आप आ जाती है। जो एक इंस्टेंट फिक्स आदमी ढूंढता है कि हम बस बीमार हुए हैं और कुछ चीज ले लें कि आप उस बीमारी से दूर हो जाएं या उस संकट से दूर हो जाएं, वो आदत एक हम लोग को छोड़नी चाहिए। ये जो हादसे हो रहे हैं, जो कोल्ड ड्रिंक्स दवाइयां दी गई है, ये बच्चों को दी गई है, ये सिर्फ खांसी के लिए है या खांसी के साथ और भी कोई कॉम्प्लिकेशंस हो उसके लिए दी जाती है? खांसी और बुखार के लिए भी उसमें एस्टामिनोफेन थी, पैरासीटामोल थी। तो जिनको खांसी आ रही है, बुखार आ रहा है, उसके लिए वाली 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 दवा दी जा रही है। तो ये सब चीजें बिल्कुल अवॉइड होनी चाहिए कि ऐसे मिक्सचर जो है इस्तेमाल ना हो।